गरीब बंदर अपने हाथी दोस्त के लिए खेत से गन्ने काट रहा था। तभी खेत का मालिक आता है और उसे बहुत बुरी तरह पीट देता है। बंदर रोते रोते वहाँ से चला जाता है। बंदर दुखी मन से अपने खेत में जाता है। वह गन्ने का छोटा सा पौधा लगाता है और उसे पानी देता है। अभी बारिश होती है और सारे गन्ने जल्दी जल्दी बड़े हो जाते हैं। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर हरा भरा गन्ने का खेत बन जाता है। बंदर कीटों से बचाव के लिए खेत में कीटनाशक का स्प्रे करता है। वह अपनी दांती से कुछ गन्ने काटता है, उन्हें अपने सिर पर रखकर ले जाता है। बंदर अपने सारे गन्ने हाथी दोस्त को दे देता है। बंदर हाथी के ऊपर चढ़कर मस्ती से घूमने लगता है। देखकर किसान भी हैरान रह जाता है।